अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज हम तुम्हें बताएंगे कि जियो की रिंगटोन कैसे लगाते हैं अपने सिम पे। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप तक 100% पहुँचे। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, अपने प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर में जाके यहाँ लिखें जियो म्यूज़िक, MU, जैसे कि आ गया जियो म्यूज़िक। जैसे है कि मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है, इसकी रेटिंग भी अच्छी है और काफ़ी लोगों ने डाउनलोड भी कर रखा है। और तो इसे हम चलो ओपन कर लेते हैं। और जैसे कि मैंने ओपन कर लिया और इसको रिंगटोन लगाने के लिए सबसे पहले इसमें से आपको कोई सा भी गाना एक चुन लेना है। और जैसे कि आपको पसंद नहीं आता है इसमें कोई भी गाना, आपको जैसे कि किसी वजह से नहीं पसंद आता है, जैसे कि भक्ति गाने हो गए, कव्वाली लगाना चाहते हैं आप, वो सब लगाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इस पर सर्च करें। जो भी आपकी कव्वाली हो या भजन हो या कोई भी माता का गाना हो, और उसको नेक्स्ट करके और सर्च करते हैं, वो आपके इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ से एक गाना चॉइस कर लेता हूँ, जैसे कि मैंने कर लिया ये। और यहाँ पे आपको इस पर टच करना है, यहाँ बजेगा ये गाना। और उसके बाद आपको रिंगटोन लगानी तो यहाँ पे आप टच कर देना और यहाँ पे दबा के, और अब ऐसे फिंगरप्रिंट आएगा आपके सामने। और उसके बाद यहाँ पे फिंगरप्रिंट करके आपकी जो भी होगा यहाँ पे लिखा हुआ होगा वो सेट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आपका अब लग गया गाना, सॉन्ग लग गए। और सॉन्ग लगने के बाद आपके पास एक मैसेज आएगा और उस मैसेज में लिखा होगा कि आपके इतने घंटों में रिंगटोन सेट हो जाएगी। तो आप वेट कर ले उतना देर, और वेट करके आपके उतनी देर में रिंगटोन सेट हो जाएगी। और किसी वजह से अगर नहीं हो रहा और नहीं लग रही तो 2-3 घंटे के अंदर कैसा ना कैसा लगी जाएगी। और जैसे कि अगर इसमें आपको कोई किसी तरह अगर परेशानी या दिक्कत हो तो कमेंट में हमें ज़रूर बताएं, मैं उसके लिए आपकी हेल्प करूँगा। और जैसे कि मैं फिर भी आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटे को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आपके तक पहुँचे मेरी। और आने वाली वीडियो भी मेरी हर टाइप की रहती हैं, ये नहीं कि यही खाली रहती है ऐप के बारे में। मेरी A to Z मिक्स चैनल में मतलब हर एड से लेके जेड तक जो भी रहता है वो सब आता है, कॉमेडी से लेके गाने से लेके सॉन्ग, मतलब सारे चीज़ें रहती, कव्वाली सॉन्ग भजन जो भी है सब आपके तक पहुंचेगी। और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मिलेंगी। और आने वाली वीडियो भी आपको इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत जल्दी मिलेगी। ताकि मैं अगली वीडियो आपको मैं बताना चाहूँगा कि बहुत अच्छी डाउनलोड करने वाला हूँ अपलोड, उसको ज़रूर सुने आप, उसमें कुछ ख़ास बातें बताऊँगा मैं आपको। तो चलिए दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम।